एक गांव में एक कुत्ता था जिसे सब खूनिया कहते। वह रात के अंधेरे में भौंकता और उसकी आंखें चमकती रहती। गांव के लोग कहते थे कि जो भी कोई उसकी आंखों में देख लेता वह अगले दिन लापता हो जाता। एक रात एक युवक ने हिम्मत दिखाई और खूनिया के पास गया। जैसे ही उसने उसकी आंखों में देखा उसे एक अजीब सी शक्ति महसूस हुई। अचानक खूनिया ने उसे अपने पास खींच लिया। उसने देखा कि कुत्ते की पूंछ से खून टपक रहा था। अगले दिन गांव वाले युवक को ढूंढने निकले लेकिन वह कहीं नहीं मिला। बस खूनिया की भौंकें सुनाई दे रही थी और लोग समझ गए कि वो अगला शिकार ढूंढ रहा है। गांव का नाम अब खूनिया हो गया और कोई भी वहां रात में नहीं रुकता। अब खूनिया अकेले हमेशा की तरह अपने अगले शिकार की तलाश में भटक रहा था।